दोस्तों आज एक हमारे पास थॉमसन का टीवी आया है। इसके अंदर में प्रॉब्लम ये था कि ऑडियो बजता था लेकिन कभी 15 मिनट में बंद हो जाता। हमने स्पीकर वगैरह चेक किए थे तो स्पीकर भी हमारा ओके निकला, और जब हमने आईसी के बगल देखे तो आईसी के बगल में पीएफ रजिस्टर वगैरह हमको ऐसा लग रहा है कि फॉल्टी है। तो ज़रूरी नहीं कि आईसी ही ख़राब हो, तो चलिए देखते हैं। तो फाइंड करने से पता चला कि ये रजिस्टर हमें जो मिली है उसको हम लोग एक बार रिप्लेसमेंट करके देखते हैं। 1K का रजिस्टर है ये, तो ये 1K का रजिस्टर हमने लगा दिया। अब चेक कर, तो ये हमारा बैकलाइट जल गया अभी, और अभी इसको उठा के देखने से पता चलता है कि हमारा क्या जो हमने रजिस्टर रिप्लेस करे तो साउंड आता है या नहीं। तो देखो टिप करने पे भी टिप टिप आवाज़ आ रही है, इसका मतलब हमारा मिशन सक्सेस हुआ है। अब जरा गाना सुन के देखते हैं कि क्या रिपोर्ट है। तो देख पा रहे हैं आप, बहुत अच्छा साउंड आया है। तो जरूरी नहीं है हमारा कि आईसी ही फॉल्टी हो और स्पीकर ही फॉल्टी हो। पता करने पे पता चला कि इसके पास के जो 1K के रजिस्टर थे वही फॉल्टी था। तो ऐसे वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद।